बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, के एच कंप्यूटर्स में आपको खुशामदीद कहता हूँ। एक और नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। लिनोवो आइडियापैड 110 की एसएसडी को अपग्रेड करना है क्योंकि इसके अंदर एचडीडी ड्राइव लगी है और इसको हमने एसएसडी के अंदर कन्वर्ट करना है और बूट की सेटिंग्स का प्रॉब्लम है। विंडोज़ इंस्टॉलेशन का जो तरीका है वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊँगा। ये दोस्तों हमारे पास एक 512 GB की 2.5 इंचज़ की ये एसएसडी है। इसको हमने इस लैपटॉप के अंदर जो है वो फिट करना है। इसको कैसे आपने फिट करना है इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट तरीका बताऊंगा। इसके अंदर आप आसानी के साथ खुद फिट कर सकते हैं, इसको अपडेट कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले आप इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखें कि आपने एहतियात के साथ इसका बैक कवर खोलना है। उसके बाद आपने इसको आसानी के साथ जिस तरह मैंने इस वीडियो के अंदर बताया है उसको रिप्लेस कर लेना है।